अस्सलामु अलैकुम फर्स्ट ग्रेड के प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। अल्लाह आप सबको खैर व आफियत से रखे। प्यारे बच्चों, कुछ दिन पहले हमने लेटर्स पढ़े और लेटर्स के बाद हमने साउंड्स टुगेदर भी पढ़ा। आइए आप अपनी इंग्लिश टेक्स्ट बुक के पेज नंबर 27 पे आए। वहाँ पे हम थोड़ा सा इन तस्वीर को देख के ये जानने की कोशिश करेंगे कि किस लेटर से ये शुरू होते हैं। देखिए, पहले जो आपको यहाँ पे एक पिक्चर नज़र आ रही है, ये एक इंसेक्ट की है जिसको इंचवर्म कहते हैं। क्या इंचवर्म आई से शुरू होता है या ई से? जिस लेटर से शुरू होता है उस लेटर को आपने टिक देना है। जैसे ये इंचवर्म है तो इंचवर्म का जो पहला लेटर है दैट इज आई, तो हम यहाँ पे आई को टिक मार्क करेंगे। अब आगे देखिए, दूसरी तस्वीर, दूसरी पिक्चर किसकी है? टी से शुरू है या ई से? बिल्कुल, ये ई से शुरू है, एलिफेंट। ठीक इसी तरह से आगे आपको एक और तस्वीर नजर आ रही है, हाँ, फैन। फैन एन से शुरू नहीं है, एफ से है, FAN, फैन। और उसके बाद है, देखिए, डॉल, डी से शुरू है, जोकर, जे से शुरू है, ट्री, टी से शुरू है, जिप, जेड से शुरू है, मैंगो, एम से शुरू है, रूस्टर, आर से शुरू है, कैट, सी से बिगिन होता है, नीडल, एन से शुरू, हॉर्स, एच से शुरू। अब आप पेज टर्न कीजिए और आप पहुंचिए पेज नंबर 34 पे। तो प्यारे बच्चों, आज हम आई साउंड को देख के कुछ वर्ड्स बनाएंगे। आई आपको पता ई साउंड देता है। अगर यही आई बी से मिलेगा तो इब कहलाएगा। यही आई अगर डी से मिलेगा तो इड, आई एक्स से तो इक्स, आई अगर पी से मिलेगा तो इप, आई अगर जी से मिलेगा तो इग, आई एन से मिलेगा तो इन, आई टी से मिलेगा तो इट। आइए मजीद इनको हम आगे पढ़ने की कोशिश करेंगे। अभी हमने कहा आई और बी मिला तो इब, अगर बी लगा देंगे इनिशियल में तो बिब, एन लगाएंगे निब, इसी तरह रिब, जिब। उसके बाद अगर हम आई और डी, अभी हमने देखा इड, एच लगाएंगे हिड, इसी तरह किड, लिड, रिड। फिर आई और टी मिलाएंगे इट, तो BIT बिट, FIT फिट, HIT हिट, SIT सिट। फिर आई और पी देखेंगे हम, इप का साउंड देता है। इसी तरह एन से निप, LIP लिप, SIP सिप, DIP डिप। फिर आई और जी को देखेंगे इग, BIG बिग, DIG डिग, FIG फिग, JIG जिग। फिर आई और एन को मिलाएंगे तो इन साउंड देगा, BIN बिन, FIN फिन, पिन और टिन। आई और एक्स इक्स साउंड देता है। फिर फिक्स, FIX फिक्स, MIX मिक्स, SIX सिक्स और PIX पिक्स। तो ये थे कुछ आई जब किसी और लेटर या लेटर्स से कनेक्ट होता है, ज्वाइन होता है, कोई वर्ड बनाता है तो ये ई साउंड देता है। उसके बाद हम पेज नंबर 35 पे आएंगे। वहां पे हमें ओ साउंड, जब हम ओ साउंड कहीं पे भी लगाते हैं तो हमारे होंठ ऑटोमेटिकली गोल हो जाते हैं। जैसे आगे ऊपर आप देख रहे हैं बीच में ओ है, DOG, तो ड का साउंड निकाल के लास्ट पे ग का साउंड और बीच में होंठ गोल करके हमने डॉग पढ़ना है। और इसी तरह से एल इनिशियल में है, जी लास्ट पे है और बीच में जो है वो ओ है, तो लॉग, LOG लॉग। ऑटोमेटिकली हमारे जो होंठ है गोल हो जाते हैं। तो इसका भी हम पैटर्न देखेंगे इंशाल्लाह जब हमारी नेक्स्ट क्लास होगी। फिलहाल आप इन
ये जो पेज नंबर 34 है इसको आप गौर से और अच्छे से देख के साउंड आई को प्रोड्यूस कीजिएगा और इंशाअल्लाह नेक्स्ट टाइम हम इस ओ साउंड को देखेंगे। तो मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।